यार सुनो, सच में ये सन या तुम्हारा दिमाग घूम जाएगा। वैक्यूम क्लीनिंग रोबोट्स का जमाना आ गया है। Ecovacs इंडिया मेन पॉपुलर ब्रांड है। और सुनो, ये रोबोट्स सफाई कनेक्टिविटी और वॉइस कंट्रोल यानी साथ हैं। बिल्कुल सच है। तुम अपने स्मार्टफोन से क्लीनिंग सेशंस स्केड्यूल और मॉनिटर कर सकते हो। और यहाँ बैट और है Ecovacs यानी रोबोट्स मेन एडवांस्ड नेविगेशन सिस्टम्स बाय हैं। और सबसे मस्त पार्ट, ये रोबोट्स अमेज़न इंडिया पर उपलब्ध हैं। Ecovacs का लेटेस्ट मॉडल वीबोट उज़मो 8 लेजर नेविगेशन और इम्प्रूव्ड सक्शन पावर यानी साथ आया है। वैचमैन, ये रोबोट्स तुम्हारी क्लीनिंग की ज़रूरत को पूरा करते हैं। फॉलो करो और ऐसी वीडियोस देखते रहो।